सो गाइस ये है हमारी बजीज पैरोट की कॉलोनी और आप देख सकते हैं हमारे चारों ओर बजीज पैरोट बैठे हुए हैं। सबसे पहले तो मैं हर वीडियो में जैसा कि आपको बताता हूं, मैं अपने बजीज पैरोट जो है वो आपको दिखाता हूं कि किस तरह से हमारे बजीज पैरोट कहां कहां बैठे हैं और किस तरह से उनके पेयर लगे हुए हैं, ब्रीडिंग प्रोग्रेस कैसी चल रही है, सब कुछ मैं आपको बताता हूं। पर आज जो है इस पे पूरा टॉपिक ही होने वाला है दोस्तों, मतलब टॉपिक ये होने वाला है कि मैं आज आपको बताऊंगा कि मैंने ये कॉलोनी अगर स्टेबलाइज करी है तो किस तरह से करी है। सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको ये बता देता हूँ, हमारी इस कॉलोनी में चल रही है दोस्तों ब्रीड। जी हाँ दोस्तों, ब्रीडिंग चल रही है, इसलिए आपको बजीज काफ़ी कम दिख रहे होंगे। बहुत सारे बजीज मटकियों के अंदर बैठे हुए हैं, कहीं ना कहीं बहुत सारे जो फीमेल्स हैं वो मटकियों के अंदर बैठी हैं, इस कारण से आपको फीमेल्स भी कम दिख रही होंगी। एक पेयर ये यहाँ पर लगा हुआ है।